अरे नहीं दिख रहा है, मैं हमको दिख नहीं रहा है। चीज सत्य है, जैसे सिराज ने दिखाया, अगर आप सही जगह पे आप गेंदबाजी कर रहे हैं तो और तेज गेंदबाज आपको यहाँ पे मिल रहा है। कठिन परिस्थितियों में कोल्ड मत करो, वैसी वैक्सीन नहीं लग पाई आज तुम्हारे, जकड़न हो गई बस। वापस आ चुके हैं, देखो कितनी कफिंग हो रही है। इस वक्त बार ब्रेक लेते हैं, नहीं समझता। अच्छा हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी बहुत अच्छे हैं। सो वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। और आज का कोई स्पेशल व्लॉग नहीं है, बस हम लोग निकले थे शिजा की वैक्सीन लगवाने के लिए। बट वहां जाके पता चला कि शिजा के थोड़ा सा कफ हो रहा है, तो इसलिए वैक्सीन आज लग नहीं सकती। 3-4 दिन बाद डॉक्टर ने फिर से बुलाया है कि वैक्सीन लगाने के लिए। सो हम लोग अभी आ गए हैं शिजा की नानी के घर, यानी कि मेरी मम्मा के घर आ गए हैं। और ये जब से आई हैं तब से सोई भी नहीं है, इन्होंने कुछ खाया भी नहीं है और सिर्फ शैतानी कर रही है। जिमी को इतना परेशान करती है और शन्नू के साथ खेल रही है। आइए मैं आपको दिखाती हूँ क्या कर रही है। शन्नू के साथ खेल रही है। शिजा क्या कर रहे हो बेटा? टॉयज खेल रहे हो? पूरा घर इन्होंने जो है फैला के रखा हुआ है, सारे टॉयज बाहर इनके निकल गए हैं। आज वैक्सीन तो नहीं लग पाई, तो हम लोगों ने सोचा कि हम लोग यहीं पे आ जाएं, थोड़ा सा शिजा को भी अच्छा लगेगा। यहाँ पे शन्नू के साथ खेल लेती हैं, जिम्मी है। धीरे धीरे लगाना बेटा, चोट लग गई है। और बस अब ये खत्म कर दोगी सब? पहले इतना बस बस बस। डॉक्टर साहब पाउडर बहुत लगाते हैं। डॉक्टर साहब जालिम है एकदम। तम अब कम हो गया। मम्मा सही हो गई, बस अब चोट सही हो गई। अच्छा आजा। शिजा देखो शिजा क्या बन रही हो? मम्मा बन रही हो? ये स्टोल किसका है? बेबी का है कि मम्मा का? बेबी का है। अच्छा जा कहाँ रही हो? क्या पार्टी में जा रही हो? अच्छा, और वहां क्या करोगी पार्टी में? डांस करोगी ऐसे? बस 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 बस, गिर जाओगी। सो हम लोगों ने डिनर अब कर लिया है और डिनर कर लिया है। शिजा भी खेल ही रही है, उनको खाने से कोई मतलब नहीं रहता है। और अब हम लोग निकल रहे हैं घर के लिए। क्यों शिजा, घर चलें शिजा? नहीं क्यों? खेले? कितनी देर खेलोगी? वो अभी भी खेलने में उनका ध्यान लगा हुआ है, उनको कुछ खाना वाना नहीं है और घर भी नहीं जाना है, उनको यहीं रहना है, यहीं खेलना है बस।